కలిగే ఆఫ్టర్నూన్లో So there are two promises which you need to make. One is Shalom is device. We don't need this. And secondly, you should interact as much as you can. Because by interacting you learn. If you are not Krishna, you will talk, you will be able to only learn. So this lady was reading out my introduction. She was talking about protocols. And when I was taking coffee with Sati, so he also emphasized that I should more or so highlight upon HTTP and website posting and all. Frankly speaking, that is my area. So you always love to talk on that. But from the audience, student audience, I have one thing to say. If you people cannot program, you can never be good administrators. अगर तुम किसी को programming से लगता है, मुझे phobia है, आप network में भी नहीं अच्छा कर सकते. Because at the core of network, again the programming part is going to come. Many people think I'll just design a website and go away. But designing a website, there are lots of many hundreds and thousands of people are available designing websites. Then how you are different than them? One thing which is very sure, which is required by each and every one today is you need to adopt to the secure methodology of working. And when we talk about secure methodology of working, so we need to know that how to create even a website with security in mind. Okay? So whenever I give talk, I always deviate my topic a little bit so that I can talk about security. So security is very, very important. Okay? And if you can breathe security, if you can breathe programming, then only you will be able to learn. Baki sare cheeza jail jo lagana, it's all done. So these are not going to help. The SMTP port number 25, SSH port number 22, FTP port number 20, as well as port number 21. Telnet port number 23. So we assign these numbers. So whenever an application wishes to go to any other system, usko address to mil gaya, address pe jaake baat ki to kahin kisse baat karega. He says I want to talk to Mr. AD. So this thing comes in play. So because we wanted to go to www, so there will be a port number and destination port number will be. So you fill over there. Our source code number kya? Yes, it could be any random number greater than 1024. Or port number hota 16 bit ka. Iska matlab mere paas 65,535 ports hai. 0 se leke 65,935 port. Koi sa bhi random number main uthake jaan le raha hu. For example 444. इसके एग्जांपल है लाइक ही हैज कम फ्रॉम बेरू पेंडुलर फ्रॉम हिमाचल तो बड़ा बहुत बड़ा काम है अब ये बोल हां संपूरा नाउ यू सी दीज आर रैंडम पोर्ट नंबर्स डेस्टिनेशन क्या है फिक्स सो अगर डेस्टिनेशन फिक्स नहीं होगा यू नॉट बी एबल टू रीच इसलिए डेस्टिनेशन इज फिक्स्ड दिस इज रैंडम लेकिन अभी मेरी बात नहीं बनी बिकॉज स्टिल आई हैव टू गो टू नेटवर्क तो हम क्या करते हैं ये सारे का सारा चीज इनकैप्सुलेट हो जाता है एंड वी क्रिएट पैकेट आईपी एड्रेस पता है तो इसका मतलब ये मशीन सिर्फ पैकेट बना सकती है यहां इसने अपना आईपी डाल दिया यहां इसने उसका आईपी डाल दिया पैकेट लेकिन ये पैकेट तो आगे जाएगा नहीं क्यों नहीं जाएगा क्योंकि इसको फ्रेम बना के भेजना पड़ेगा पैकेट नहीं जाते हैं पैकेट डजंट ट्रैवल ऑन द वायर वायर पे क्या ट्रैवल करता फ्रेम इन फॉर्म ऑफ 0 एंड 1 सो शी नीड्स टू क्रिएट अ फ्रेम फ्रेम क्रिएट करने के लिए आपको क्या चाहिए मैक एड्रेस चाहिए उस मशीन का मैक एड्रेस चाहिए
Something. Is it tough again? No. Huh? So, both jealous who have been better than let's say 1.12 wants to talk to 1.14. 1.14 kind of format. 1.12 and 1.14. 1.12 wants to talk to 1.14. See the machine, okay? सर कहने का मतलब आपका नजीब होगी मेडिकल सर ये बड़े एक बात समझो इन ऑर्डर टू सेट दिस आई नीड टू क्रिएट अ फ्रेम फ्रेम के लिए मुझे इस मंजीत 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 मैटर्स मेरे पास है नहीं मैडम उसके लिए आई एम 112 आई गो टू दिस मशीन एंड आस्क आर यू 112 नो Are you 112? Are you 112? Go, go, go and reach that. But this is wastage of time. And the whole machine comes to see. Other method is, you will broadcast. You will say, who is 1.14, tell 1.12. Is broadcast ko hum kehte hain AR. Address Resolution Protocol. तो ये मशीन जो है ना इट इज गोइंग टू डू अ एआरपी ब्रॉडकास्ट अब ये ब्रॉडकास्ट सभी मशीन के पास जाएगा क्योंकि वो सभी एक ही नेटवर्क की बैठा है इसके बाद भी इसके बाद ये कोई रिप्लाई नहीं देगा सिर्फ 1.14 रिप्लाई देगा आई एम दिस और ये मेरा मैक एड्रेस है जब इसको मैक एड्रेस मिल गया दिस मशीन विल बी एबल टू प्रिपेयर अ फ्रेम देन दे विल बी एबल टू So MAC broadcast, MAC request is broadcast, MAC reply is unicast. कोई reply करेगा वो सभी को नहीं भेज देना मैं आएंगे हूँ, हाँ? Only to this unicast. और this clear हुआ बंदा? Now go back to the previous page and then change this number. हाँ बैठ दो तुम वन डॉट ट्वेंटी स्टैंड अप वन डॉट ट्वेंटी ओके गुड एंड आई नीड मशीन 5.20 ओके ठीक है Now 1.20 talk to 5.20. कैसे बात करो? IP तो है. Next step क्या है? कैसे लोग उस समय? Broadcast? कभी ऐसा आप hostel में रहते हो घर पे रहते हो? घर पे. कभी घर पे ऐसा होगा कि आपने अपनी sister को या अपनी mama को आज बुलाई और साथ वाले की mama बात क्या है? Although in human sense it's possible, everything is possible. But actually it's not possible. देखो जब भी आप आवाज लगाओगे, I mean to say, whenever you are going to broadcast, your broadcast will remain within this network. आप उस network में नहीं जा सकते, तो आपको एक special machine का help लेना पड़ेगा. That machine is called your gateway. उसको हम router कहते हैं. राउटर हार्डवेयर कहते हैं गेटवे इज अ सॉफ्टवेयर नेम एक ही बात है सो दिस मशीन लाइक मी आई एम एक्टिंग एज गेटवे फॉर यू एज वेल एज दिस सो बिकॉज़ यू विल सी 120 इज 520 नॉट मेंबर ऑफ माय नेटवर्क नो नीड टू ब्रॉडकास्ट यू सेंड द पैकेट टू मी आई हैव वन एड्रेस 1.series वाला एक मेरा एड्रेस है 5 series वाला राउटर हैज मल्टीपल एड्रेसेस So I know about this network, I know about this network also. So you send a packet to me, I'll broadcast on your behalf. Get the MAC address. MAC address will remain with me. Okay? You send me the packet, I'll forward the packet. So this is how the network behaves. So
इसलिए मैं वहां रुक गया था जब मैंने पूछा था आपको मैक एड्रेस। ये डेस्टिनेशन मैक एड्रेस हॉपर का नहीं राउटर का। तो आपकी जो पैकेट ट्रैवल होता है ना, योर पैकेट इज गोइंग टू फॉर एग्जांपल फ्रॉम दोआबा कॉलेज आई वांट टू गो टू गूगल, देयर विल बी एन नंबर ऑफ राउटर्स इन बिटवीन टिल आई रीच गूगल। इन अ ओके, नाउ एट दिस डीएनएस सर्वर आई से www.spicechat.com क्या है मुझे बताओ। So it gives me an answer. It's the answer here. Let's copy this answer. Answer to change it. Copy. Now go to browser. Paste this here. Press enter. Open the same kind of website, isn't it? Original and duplicate. नीचे जाके देखते हैं। Copyright? ये मत देखना भाई। ये तो change भी हो सकता है। Original and duplicate. किसने कहा original? DNS ने बोला ये original है। How you are saying this is original, yeah? Huh? Public IP easily original. Very obvious, na? Somebody can hack the DNS and it will give me a wrong public IP. Sit down. So if we just copy it, chalte hain aur isko dhyan se padho kya hai. It says कहता नॉन अथॉरिटेटिव आंसर, कहता मुझे पक्का पता नहीं। अब जब मेरे डीएनएस को ही नहीं पता ये एक्चुअल आईपी है फेक आईपी है, मैं कुछ कैसे करूं? तो ये तो ट्रबल तो फिर वही होगी। दैट मींस वी आर इन ट्रबल, वी विल नेवर बी एबल टू सर्व साइट्स लाइक दिस। सो नाउ देयर इज अ सॉल्यूशन टू दिस। सॉल्यूशन क्या है? वी विल आस्क द अथॉरिटी सर, हु इज अथॉरिटी ऑफ स्पाइस। अगर उसने भी मुझे यही आंसर दिया जो नॉन अथॉरिटी ने दिया है, इसका मतलब मेरी डीएनएस पॉइजनिंग नहीं, माय डीएनएस इज नॉट पॉइजनस, अदरवाइज माय डीएनएस इज पॉइजनस। लेकिन अब प्रॉब्लम एक हो रहा है, कैसे पता चलेगा स्पाइस जेट का अथॉरिटी कौन है? सो वी विल गो टू द साइट फॉर www.whois.net. whois.net इज वर्ल्ड वाइड रजिस्ट्रार ऑफ ऑल द वेबसाइट्स। अब यहां पूछेंगे टेल मी स्पाइसजेट का अथॉरिटी कौन है? मैं थोड़ा स्लो है। यस, नाउ वी आर गोइंग टू आस्क टेल मी spicejet.com, सर्च फॉर spicejet.com। ये गया अपने रजिस्टर जो लेने जहां भी इसने कॉपी की करके रखा था। नाउ इट सेज नेम सर्वर, यू सी दिस नेम सर्वर, दीज आर द अथॉरिटी सर्वर फॉर स्पाइसजेट। नाउ वी गो बैक टू आवर कमांड प्रॉम्प्ट और यहां बोलेंगे सर्वर इज ns63.worldnic.com। ये हमें कहां से मिला? वो इससे। सो नाउ वी गेट अटैच टू दिस सर्वर। अब हम इस सर्वर के साथ अटैच करेंगे। आई विल रिपीट द क्वेरी, व्हाट इज www.spicejet.com। कई बार ये आपको जवाब नहीं देगा, बिजी द सर्वर इज बिजी, डोंट वरी, इट विल अगेन रन ट्वाइस ट्राइज। नाउ इट इज गोइंग टू गिव एन आंसर वेयर नॉन अथॉरिटी नहीं लिखा होगा बिकॉज़ इट इज अथॉरिटी। ओके, नाउ यू मैच द आईपी विद द नॉन अथॉरिटी। अगर तो मैच हो रहे हुए ये ओरिजिनल वेबसाइट है, नहीं हो रहे तो ये फॉरवर्ड। कैसे चेक करनी है ऑथेंटिसिटी ऑफ द वेबसाइट? इज इट ओके विद एवरीबॉडी?
लेकिन ये तो बड़ा लंबा काम है ना यार, क्या क्या करना पड़ेगा ना, याद भी नहीं रहेगा। तो कोई छोटा चीज है तो छोटा मेथड, यस देयर इज शॉर्ट मेथड। तो सर पहले ये लंबा वाला क्यों बताया, पढ़े आपने जरूरी है कैलकुलेटर से कुछ सीखा ना। दिस शॉर्ट मेथड जो मैं बताने वाला हूं, दिस इज स्पेसिफिकली फॉर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट वेबसाइट जहां मनी ट्रांसफर। ओके, तो उसके लिए मुझे दो कोई दोस्त चाहिए पुराने मित्र, कोई है यहां तो इधर आ जाओ। चले रंजीत, कोई दो दोस्त पुराने मित्र आ जाओ जल्दी, आ जाओ इतना टाइम नहीं है, वी आर ऑलरेडी रनिंग आउट ऑफ टाइम। 4:40 हो चुके हैं, 4:40 Now listen carefully what I am asking. What is his name? Rishabh. Huh? Rishabh. How you know he is Rishabh? Me aro bole ame Amitabh bolte. Kya padha hai yaar? Bol padha hai. How you know he is Rishabh? Tell me. He says वो कुछ भी बोला मान लेगा। सर्टिफिकेट देखेंगे ना, अफसेस की बात। He is only person in this world who makes friend by seeing certificates. But that is only the way. The same thing happened here. Now let me open a website for www.onlinefbp.com. कौन सी वेबसाइट है? एक घंटा से पढ़ रहे हैं अभी भी। अरे बोलो, हो सकता है ये स्टेट बैंक है, हो सकता है नहीं है, किसी का क्या यार। इट मे बी स्टेट बैंक, मे नॉट बी, वी हैव अभी तो प्रूव कहां किया, जब प्रूव हो जाए फिर बोलो। सी ये वेबसाइट चिल्ला चिल्ला के कह रही है मैं ऋषभ मैं स्टेट बैंक नहीं मानता। So the certificate. So second method of proving the identity for financial institution website is looking at the certificate. और वो certificate यहाँ से दिखाई देता है, ये lock जो है, lock पे क्लिक करो। So it says VeriSign has identified this site and VeriSign ने इसको certificate दिया है कि ये original है। हाँ जी? हाँ जी? अरे होने को क्या नहीं हो सकता? मैंने ये बड़ो बोला। देखो कहते हैं ना, पोंछा बढ़ाओ तो सांप भी पकड़ लेगा। अरे अभी तक तो आप ये नहीं पता था क्या है, थोड़ा सा पता लगने लगा तो बस। चाहिए यू इट्स गुड यार, क्वेश्चन दिमाग में आए, सब लोग सुन रहा है। आई विल गिव यू द आंसर, आंसर्स आर अवेलेबल। सी वन थिंग इज वेरी ट्रू, अगर आपको यहाँ ये ग्रीन कलर का बॉक्स दिखाई दे रहा है और ये जो वेबसाइट है दिस इज https, तो गो एंड डू ट्रांजैक्शन, दिस इज ओरिजिनल वेबसाइट इन 98% ऑफ द केसेस। स्टिल देयर आर 2% चांस कि आपको ग्रीन कलर लॉक भी दिखाई देगा https, फिर भी ये डुप्लीकेट, उसके लिए दुनिया में कोई आपको बचा नहीं। व्हाई आई एम सेइंग सो, उसका मतलब मेरी मशीन पहले ही किसी ने कॉन्फर्म कर ली और इस मशीन में फेक सर्टिफिकेट डाली। Now if somebody implants fake certificates on my machine, I am responsible. फिर ये ग्रीन कलर लॉक लॉक को हेल्प नहीं करेगा। तो कल रात को उसके फ्रेंड ने उसको सीडी दी, यार सीडी देखना बहुत अच्छा है, इसमें कुछ है। And he went there and वो एंटीवायरस बोला नहीं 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 चलाना, नहीं यार मेरे दोस्त ने देखी, मैं भी देख रही। So he said yes. As soon as he said yes, something got installed in the system. Your system is compromised. कोई नहीं help करेगा. So there are chances कि there would be a fake certificate. Still your browser says this is the reason. लेकिन वो chances सिर्फ 2-3% है. लेकिन अगर आप देखते हो कि मेरे मशीन पे original antivirus है और मैं ऐसे ऐसे काम कर रही हूँ, कुछ ऐसी game में ऐसा कुछ नहीं install करता, you are good to go, you are safe. Because in that case, this
This log will prove the authenticity and HTTPS will prove the encryption of message from this system to the remote system. अगर आपको यहाँ लॉक की बजाय आपको कोई एक्सक्लेमेशन साइन दिखाई दे रहा है या क्रॉस लगा हुआ रेड कलर का टाइनी डू नॉट काउंट बिकॉज़ योर ब्राउज़र इज इन डाउट ये ओरिजिनल सर्टिफिकेट है बट इफ ब्राउज़र सेज इट्स ओके यू नीड टू गो विद दिस प्रोवाइडेड यू बिलीव योर मशीन और दिस सो दीस आर द टू मेथड्स फॉर आइडेंटिफाइंग द ओरिजिनलिटी ऑफ Any query on that? Okay. उसमें ऐसा है सर, how this happens? Actually, whenever I give a query, the first request goes to local DNS. For local DNS is always on the system. आपके system में रहता है. So I made a change into that. मैंने उसमें change किया. So if you look in here, command. और अगर आपके पास विंडोज सिस्टम है यू गो टू विंडोज सिस्टम 32 ड्राइवर्स सीडी ड्राइवर्स सीडी ईटीसी और यहाँ एक फाइल रहती है जिसको कहते हैं होस्ट फाइल अब होस्ट फाइल को अगर आप देखोगे तो मैंने बोला यहाँ कि स्पाइस चेक इज देखो स्पाइस चेक कॉम इज 192.168.270 So, जब भी मैं क्वेरी करूंगा आई वॉन्ट टू गो टू स्पाइस जेट इट विल गो टू दिस एड्रेस इट विल नॉट गो टू माई डीएनएस ऑफ आईएसपी इट विल लुक इनटू माय वेबसाइट सो अगर आपको इफ यू आर वेरी श्योर कि ये वेबसाइट का ये एड्रेस है लेट्स से 10 20 वेबसाइट जो विजिट करता हूं तो इसमें एंट्री करो तो यू नेट विल बी फास्टर बिकॉज़ इट विल नॉट नो गो टू डीएनएस एंड रिजॉल्व इट ओके दिस इज लुक और इस एंट्री को आप एज एडमिनिस्ट्रेटर लॉग इन करके चेंज कर लीजिए दिस इज हाउ इट इज एनी अदर वे या इट कैन बी कंट्रोल्ड यूजुअली क्या होता है जो ईमेल अटैक्स रहते हैं ना ईमेल इंडेक्स में एनवेलप चेंज होता है आई कैन क्रिएट अ फेक एनवेलप व्हिच विल से दैट ईमेल हैज कम फ्रॉम महिंद्र सिंह बट एक्चुअली इट हैजंट कम फ्रॉम महिंद्र दिस इज डूएबल आप कर सकते हैं इजी लेकिन इफ आई नो कि इसको चेक कैसे करना है आई कैन गो एंड चेक द हेडर्स जब मैं इसके हेडर देखूंगा ना तो इट विल पॉइंट टू एन आईपी एड्रेस व्हिच विल नॉट बिलोंग टू द ओरिजिनल फेलोज और मैच जो एनवेलप में हेडर में आईपी लगा है ना दैट आईपी यू कैन नॉट चेंज दिस विल ओरिजिनेट फ्रॉम द मशीन जहां से आपने ईमेल किया है ओनली प्रॉब्लम अब यहां क्यों आती है बिकॉज हमारे पास अपने मेल सर्वर नहीं है All of us are using mail servers on either Gmail or Rediff or Yahoo. अब उसमें trouble है कि अगर suppose आपने envelope change कर दिया और मैंने पकड़ लिया कि envelope में तो गड़बड़ है भाई. But it will point to the address in US. So आप US में जाके मैं कैसे बोलूँ? Then we need to take help of cyberspace. मोहाली जाइए, अपना register कराइए, complaint with AIG, हरदयाल सिंह मान, या डीएसपी सुजोत सिंह और आईजी पंकज सिन्हा दैट दे विल हेल्प यू टू गेट दोस डिटेल्स फ्रॉम जीमेल सर्वर कि ये किसने यूज किया कहां से यूज हुआ किस टाइम पे यूज हुआ लेकिन ये है कि अगर किसी ने ऐसा किया है तो वो पकड़ा जाएगा ये मत सोचो कि मैंने इंटरनेट पे कुछ कर दिया किसी को कुछ नहीं पता दिस नेवर हैपेंस दिस विल नेवर हैपेंस ये सिर्फ पिक्चरों में होता है कि उसने आपकी मोबाइल सिम ली और सिम तोड़ दी अब वो फ्री है इन रियल वर्ल्ड इट नेवर हैपेंस यू विल गेट कॉल क्योंकि कहीं ना तो सिम ली होगी ना यार कहीं ना कुछ तो रिकॉर्ड होगा इसीलिए तो आजकल पहले तो लोग साइबर कैफे में जाते थे अपना नेट यूज किया नोबडी वाज रिकॉर्डिंग आजकल पहले आपका फोटो देखते हैं आपका नंबर लिखते हैं
तब आप तो सर्फिंग करते थे। तो धीरे धीरे सोसाइटी में आएगा दैट हाउ टू सर्फ इट, बट इट टेक टाइम। एनी अदर क्वेरी सर, व्हाई डू दिस एफटीपी यूजेस टू पोर्शन ऑफ आवर वन फॉर कंट्रोल अदर फॉर डेटा? एक्चुअली एफटीपी इज अ बल्क डेटा ट्रांसफर, इट्स नॉट लाइक योर एचटीटीपी वेयर द सीक्वेंशियल फ्लो हैपेंस। ओके, सो बिकॉज़ द बल्क ऑफ डेटा इज गोइंग टू गो, आई नीड टू डेडिकेट अ यूनिक पोर्ट for control signal and data signal. Otherwise, क्या होगा? Control signal भी अगर उसी channel में रहा है और lots of data is coming, I'll have conflict. तो इसलिए दो channel बनाएं। So even जो आपकी streaming होती है, जो video streaming होती है, वो देखते हैं ना आप YouTube पे video streaming and all, वो भी UDP के through होती है, DCP के through नहीं होती। Streaming is always through UDP because bulk of data is being pushed. So bulk of data UDP. Small data, sequence data, flow control is made basic.